डियर फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कंसेक्वेंशियल ट्रेन एक्सीडेंट एंड इंडिकेटिव ट्रेन एक्सीडेंट। तो कैसा पहचाने उसको और कैसा ध्यान में रखें सो दैट वी कैन राइट इन एग्जामिनेशन करेक्टली। सो कंसेक्वेंशियल ट्रेन एक्सीडेंट मीन्स हिंदी में बोलते हैं परिणामी ट्रेन दुर्घटना, रिजल्ट ओरिएंटेड परिणामी ट्रेन दुर्घटना जिसमें रिजल्ट आ जाता है। एंड दिस कंसेक्वेंशियल ट्रेन एक्सीडेंट्स बेसिकली दे आर फोर ओनली, और पांचवा एनी अदर मिसलेनियस जो बोलते हैं सपोज इट इज नॉट एबल टू set in all these four category, so it is called miscellaneous. But this four is important and these four types we should keep in our mind. Number one, collision, most dangerous accident, collision, that's why it is classified as class A accident, passenger to passenger head-on collision A1, then A2, A3, A4, like that, it is categorized. So basically, we should keep in our mind that collision is a consequential train accident. कि यदि हमको ये पहचानना हो कि निम्न में से कौन सा consequential train accident है, तो collision है तो collision हम identify कर सकते हैं। Number two, next dangerous is fire on train. Whenever any fire is there, so definitely a lot of loss to the life, loss to the property is there. So it comes under classification B. So इसलिए इसको B classification में रखा गया है, B1, B2, B3, B4, depending upon passenger train, goods train, mixed train, like that classification is done. And third category is level crossing gate accidents, LC gate accidents. At present in South Central Railway, there is no unmanned LC gate. अभी तो अपने पास unmanned LC gate नहीं है, और are manned gate only. But unmanned LC gate में आपने न्यूज में सुना होगा बहुत बार, even school bus was going at unmanned LC gate and it collided with the running train. So, road users, unmanned LC gate means road users को careful रहना है, they have to watch for the train. So, उसमें बहुत ज़्यादा life का नुकसान होता था. Even at manned LC gate, due to human failure, किसी की गलती से यदि accident हुआ है, तो उसमें भी life का बहुत नुकसान होता है. That's why it is kept on the third category, level crossing gate, LC gate accidents. And fourth is derailment. So according to the laws, it is given serial number 1, 2, 3, 4. Fourth one is derailment and classification is D, D1, D2, D3, D4. So derailment means also compulsory some loss is there, loss to the railway property, sometimes injury is there, sometimes loss of life also may be there in the derailment. So it is on the fourth category. So these four we should keep in our mind. These are consequential train accident, parinami train durghatna ka udaharan likhte samay ye char dhyan mein rakhna chahiye: collision, fire on train, LC gate accident and derailment. Then indicative accident, जैसा कि इसका previous video में आपको बताया था कि सांकेतिक train दुर्घटना और indicative train accident, there is no damage but it is a potential hazard. मतलब एक आने वाले बड़ी गलती के एक अनुमान है, वो indicate संकेत है, that is a indication for a big disaster. That's why indicative accidents are also treated as very, they are considered as very serious action. So
In the indicative accident category, actual damage will not be there. Only rule violation problem is there. Because if actual damage is there, derailment is there, collision is there, then it will become consequential train accident. ये सांकेतिक ट्रेन दुर्घटना है, भविष्य में आने वाले खतरे की घंटी है, इसलिए इसको बहुत गंभीरता से लिया जाता है. एंड नंबर वन इज स्पैड, पासिंग स्टॉप सिग्नल एट डेंजर, सिग्नल पासिंग एट डेंजर. सो सपोज एनी स्टॉप सिग्नल इज एट ऑन, ट्रेन पासेस एंड स्टॉप्स, सो इट इज इंडिकेटिव एक्सीडेंट. बट बाई चांस इफ डिरेलमेंट इज देयर, कोलिजन इज देयर, देन व्हाट विल हैपन, इट विल बिकम कंसेक्वेंशियल ट्रेन एक्सीडेंट. सो इंडिकेटिव से कंसेक्वेंशियल बन सकता है. नंबर टू इज एवर्टेड कोलिजन, निवारित टक्कर. इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस एवर्टेड कोलिजन कंप्लीट डिफिनेशन. बट हियर एवर्टेड कोलिजन को समझने के लिए कि इफ टू ट्रेन स्टॉप्ड और वन ट्रेन एंड वन ऑब्स्ट्रक्शन है एंड डिस्टेंस बिटवीन बोथ ट्रेन और ऑब्स्ट्रक्शन इज लेस देन 400 मीटर, यदि नियमों का उल्लंघन करते हुए दो गाड़ी आमने सामने आ गई या एक अवरोध है और एक ट्रेन है ऐसा हो गया और बीच में 400 मीटर से कम दूरी है तो उसको बोलते हैं निवारित टक्कर और इट इज कॉल्ड एवर्टेड कोलिजन. एंड थर्ड वन इज ब्रीच ऑफ ब्लॉक रूल, ब्लॉक नियमों का उल्लंघन. सो ब्रीच ऑफ ब्लॉक रूल आल्सो कम्स अंडर इंडिकेटिव एक्सीडेंट. और ब्रिज ऑफ ब्लॉक रूल के एग्जाम्पल्स है जैसा ट्रेन इंटर्ड ब्लॉक सेक्शन विदाउट ATP, बिना अथॉरिटी टू प्रोसीड के ब्लॉक सेक्शन में प्रवेश, या गलत ATP के साथ ब्लॉक सेक्शन में प्रवेश हुआ है गाड़ी का, ट्रेन रिसीव्ड ऑन टू ए रॉन्ग लाइन, ट्रेन डिस्पैच टू ए रॉन्ग डायरेक्शन, कि जैसे एक्सप्रेस ट्रेन को, पैसेंजर ट्रेन को गुड्स लाइन में ले लिया, इट इज कॉल्ड रिसीविंग ऑन रॉन्ग लाइन. डिस्पैच टू रॉन्ग लाइन मीन्स काचीगुड़ा ट्रेन डिस्पैच टूवर्ड्स काजीपेट डायरेक्शन, सो दैट इज कॉल्ड डिस्पैच रॉन्ग डायरेक्शन. ट्रेन इंटरिंग सैंडहम, सैंडहम सेफ्टी के लिए है, उसमें यदि गाड़ी अनियंत्रित होकर प्रवेश करती है अनकंट्रोल्ड एंड इंटर्ड इन सैंडहम और इंटर्ड इन स्लिप साइडिंग कैश साइडिंग, देन इट विल अमाउंट टू इंडिकेटिव एक्सीडेंट, ब्रीच ऑफ ब्लॉक रूल. सो दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ ब्रीच ऑफ ब्लॉक रूल. तो जितना ये एग्जाम्पल्स हमने बताया, स्पैड, एवर्टेड कोलिजन एंड ब्रीच ऑफ ब्लॉक रूल के जो 4-5 एग्जाम्पल्स है, ऑल दीज विल कम अंडर इंडिकेटिव ट्रेन एक्सीडेंट, सांकेतिक ट्रेन दुर्घटना, भविष्य में आने वाले खतरे की घंटी है. ओके, आई थिंक यू हैव अंडरस्टूड द मेन डिफरेंस इन कंसिक्वेंशियल ट्रेन एक्सीडेंट एंड इंडिकेटिव ट्रेन एक्सीडेंट, परिणामी ट्रेन दुर्घटना रिजल्ट आउट, और सांकेतिक ट्रेन दुर्घटना भविष्य में आने वाले खतरे की घंटी. सो दोनों का अंतर समझ में आ गया तो आराम से हम एग्जाम में लिख सकते हैं. नेक्स्ट वीडियो में वी विल डिस्कस अदर टॉपिक्स ऑफ एक्सीडेंट मैनुअल. एंड प्लीज डू लाइक द वीडियो आफ्टर वॉचिंग, प्लीज सब्सक्राइब टू द चैनल इफ ऑलरेडी नॉट सब्सक्राइब, एंड शेयर विथ योर फ्रेंड्स. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग.